अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एवरीवन, क्या हाल है आप सबका? सो आज फिर जैसे कि आप लोगों को लग रहा है मैं अपने व्लॉग में कराची को एक्सप्लोर करने निकली हूँ। हाँ, सो प्लीज़ आज मेरा व्लॉग स्पेशली आप देखें क्योंकि ये कराची के उन उन एरियाज़ के बारे में है जो बहुत कम लोग जानते हैं, पाकिस्तान में भी इवन। और ये कुछ मैंने यहाँ से अपने व्लॉग में मैं उन एरियाज़ में भी जाऊँगी जो थोड़े से रिस्ट्रिक्टेड एरियाज़ हैं, जनरल पब्लिक उसमें नहीं जा सकती। सो मेरा व्लॉग आराम से देखें, मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें काइंडली, ताकि मेरे सब्सक्राइबर्स बढ़ें, और बेल आइकन भी प्रेस कर दें क्योंकि ये मेरे कराची का लास्ट व्लॉग है। सो प्लीज़ ये थोड़ा लेंथी भी होगा और आप लोग मज़े करेंगे इस व्लॉग में। जैसे कि आप देख रहे हैं मैं हूँ इस टाइम पे बोट बेसन में। ये बोट बेसन की फुल फूड स्ट्रीट है जो वन ऑफ द मोस्ट एक्सपेंसिव एंड मोस्ट यू कैन से फेमस फूड स्ट्रीट ऑफ पाकिस्तान। ये बहुत फिट है, लाइक ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और यहाँ हर किस्म का बंदा आके खाना खाता है। हमने आलू का चीज़ पराठा ऑर्डर किया था जो कि बहुत यमी लग रहा है शक्ल से। लेट्स सी। सो गाइस, हम अब बोट बेसन से निकल चुके हैं। बोट बेसन से सीधा रास्ता हम पकड़ा है, ये है बिलावल चौरंगी। बिलावल चौरंगी के बिल्कुल सामने बिलावल हाउस है और हम यहाँ से गुजर रहे हैं और हम सीधा ही रोड पकड़ते हुए जाएंगे चाइना जेटी की तरफ। बिलावल चौरंगी से हम सीधा निकलते हुए राइट टर्न लेंगे। ये जो चौक आ रहा है, आई डोंट नो इस चौक को क्या कहते हैं। यहाँ से हम टर्न राइट साइड पे हो रहे हैं और ये सीधा रोड जा रहा है चाइना जेटी की तरफ, जो कि चाइना जेटी एक प्लेस है जो रिस्ट्रिक्टेड एरिया है और उसके सामने बिल्कुल चाइना पोर्ट है। और ये जैसे कि आप देख सकते हैं ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स, ये क्लिफ्टन साइड है और इस साइड पे आगे सामने सारा समंदर आपको नजर आएगा, लेकिन बहुत आगे जाके। इसके आगे समंदर ही है और ये किमाड़ी की तरफ जा रहा है रास्ता ना। अब हम लेफ्ट साइड पे एक एरिया सा था छोटा सा, उस पे आ गए हम और हम जा रहे हैं सीधा। ये जो बंजर एरिया है, चले जा रहे हैं, देखते हैं अब कोई रोड हमें मिलता है या नहीं। ये मंदिर वगैरह क्या है? ऑयस्टर रॉक्स। ऑयस्टर रॉक्स। हम सामने से आ रहे हैं, आप बिल्डिंग्स देख सकते हैं। ये चाइना जेटी है सामने, वो रहा हमारे पास। वो यहाँ से सी व्यू स्टार्ट है, लेकिन यहाँ कोई भी नहीं आता। ये सामने डॉलमेंट मॉल है और ये है, आप चेक कर सकते हैं, समंदर हद नज़र तक। वो तीन बिल्डिंग्स जो बनी हुई है वो क्या चीज़ है? कराची है। इमार टावर। ये आगे डीएचए दो दरिया की तरफ जा रहा है, ये वो साइड है। और आगे रास्ता मना है जाना। ये ऑयस्टर रॉक्स हैं और ये आई थिंक मुझे स्वान नज़र आ रहा है। आई थिंक ये स्वान्स हैं और यू कैन चेक समंदर कितना ज़्यादा गंदा हो रहा है। ये कराची पोर्ट है सामने, कराची पोर्ट ट्रस्ट केपीटी। रॉक्स, शिप्स, वाव।
तक गाड़ियाँ पहले अब अलाउ नहीं करते क्योंकि गाड़ियाँ डूब जाती थी, लोग गिरा देते थे। समंदरी हवा बहुत प्यारा लग रहा है। ये सारे मछेरों की किश्तियाँ हैं, लेकिन इसमें लोग नहीं बैठे, शायद बैठे हैं यहाँ पर गंदगी बहुत ज़्यादा है। मुझे यहाँ सिर्फ स्वान्स अच्छे लगे, इतनी गंदगी में स्वान्स। ये केपीटी है। और नेटिव जेटी पुल किधर है? नेटिव वो उस तरफ है, उस तरफ पुल आता है। कराची को चारों तरफ से समंदर ने घेरा हुआ है एक तरह से। इफ़ यू कैन सी द ग्रीन्स, दिस इज़ कराची पोर्ट ट्रस्ट। कराची पोर्ट है ये। उसके बाद आप इधर आ जाएं, चलते जाएं, केपीटी से ही आपका एरिया लगता है। ये चाइना जेटी के पास जो है, यहाँ चाइना का सारा माल आता है। इन शॉर्ट चाइना पोर्ट है। और इसी से आप सीधा जाते रहें घूमते रहें तो बिल्कुल ऑपोजिट इधर आके कहीं आता है आपका। जाते रहें पोर्ट कासिम, जो कराची से थोड़ा बाहर है। 3 पोर्ट्स कराची के आसपास हैं और एक गवादर का पोर्ट है हमारा। तकरीबन वी हैव 4 पोर्ट्स। वाओ। सो गाइज़, हमने शॉर्टकट लिया है। चाइना जेटी से हम निकल के सीधा जा रहे हैं किमाड़ी पोर्ट की तरफ। हमने वो एरिया चूज़ किया है जहाँ से चाइना पोर्ट का भी रास्ता आता है। और यहीं सारी जितनी भी पाकिस्तान की पब्लिक कंपनीज़ हैं, ऑयल रिफाइनरीज़, वो इधर हैं। जैसे कि आप सारे टैंकर्स और देख सकते हैं, कंटेनर्स हैं ऑयल के। यहाँ सारी ऑयल रिफाइनरीज़ हैं। और ये कितना सुनसान है, जनरल पब्लिक यहाँ अलाउ नहीं होती। सो हमारे पास कार्ड था, सो हम यहाँ से जा रहे हैं आराम से। सो ये जो रास्ता आपको नज़र आ रहा है, गेट्स हैं ये गेट, इन गेट्स के थ्रू हम जाते हैं अंदर चाइना पोर्ट की तरफ। शायद हमें अलाउ ना करें और हमने जाना भी नहीं है क्योंकि हमारी मंजिल जो है वो किमाड़ी पोर्ट है। सामने आपको नज़र आ रहा है ऑयल टर्मिनल है, ये पाकिस्तान ऑयल टर्मिनल है। अच्छा, मैं हैरान हूँ, जितने भी नेम्स मैंने पढ़े सारी ही पब्लिक कंपनीज़ हैं। वाओ। खैर, प्राइवेट कंपनीज़ ऑयल रिफाइनरी इधर क्या करेंगी, सीधा सीधा इधर से ऑयल लेके कंटेनर्स में डाल देते हैं। ट्रांसपोर्ट का कॉस्ट भी कम आती होगी। सो फाइनली वी रीच किमाड़ी पोर्ट। अंदर चलकर देखते हैं इधर क्या है। बहुत सारी किश्तियाँ होंगी, होप सो। यहाँ से लोग जाते हैं मनौरा आइलैंड। सो लेट्स सी। यू कैन सी द शिप्स, इन्हें लॉन्च और स्टीमर्स वगैरह कहते हैं। इसमें बैठ के लोग मनौरा आइलैंड जाते हैं या कहीं और, जैसे समंदर पे आपने कोई राइड लेनी हो तो इधर बैठ के आप लेते हैं। यहाँ के लोगों का कॉन्सेप्ट है कि हम समंदर पार करें तो हमारी परेशानियाँ दूर हो जाती हैं, तो यूजुअली यहाँ बैठ के, यहाँ से किमाड़ी से बैठ के वो मनौरा आइलैंड जाते हैं। यू कैन चेक। अच्छा, किमाड़ी पोर्ट मुझे बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे बस स्टेशन है या कोई रेलवे स्टेशन है, बिल्कुल वैसी फीलिंग्स आ रही हैं। अब मैं सीधा निकलूँगी केपीटी से, फिर मैं देखती हूँ कहाँ जाती हूँ। आई थिंक नेटिव जेटी पुल जाऊँगी। तो आप देखें केपीटी का जो एरिया है, बिल्कुल 4-5 शिप्स वहाँ खड़ी हुई हैं। वो एरिया थोड़ा सा ऐसी है। किमाड़ी से हम निकले केपीटी की तरफ से, पैदल पैदल आके हमने बाइक पे बैठे और अब हम जा रहे हैं नेटिव जेटी पुल की तरफ। इट्स नॉट नट्टी जट्टी, इट्स अ नेटिव जेटी पुल। लेट्स गो। जैसे कि आप सामने देख रहे हैं, ये गैब शाह बुखारी साहब का मज़ार शरीफ है। और इनको किमाड़ी वाले बाबा भी कहा जाता है। ये जैक्सन मार्केट में है। और ये हमें किमाड़ी से नेटिव जाटी, जब आप फ्लाईओवर पे चढ़ेंगे तो उसके मिड में आपको जैक्सन मार्केट में मेन रोड पे नज़र आएगा ये आपको।
मार्केट है, सारे कंटेनर्स यहीं आते हैं। जिसके पास कंटेनर है बड़ा अमीर है माशाल्लाह। हम यहाँ से जा रहे हैं सीधा रोड पकड़ के नेटिव जेटी के, बस हम चढ़ने ही वाले हैं। गंदगी बहुत है कराची में। दिस इज केपीटी ओवरपास। सो फाइनली वी आर ऑन नेटिव जेटी फ्लाईओवर, और सामने आप पाकिस्तान नेवी की शिप्स देख रहे हैं खड़ी हुई हैं। ये कोई सिक्योरिटी पर्पस से रिलेटेड है, आई डोंट नो ये किस चीज़ की शिप्स हैं। आप देख सकते हैं हम नेटिव जेटी के बिल्कुल स्टार्ट में ही खड़े हुए हैं। दिस इज़ पोर्ट ग्रैंड, यानी सी बे पे एक फूड स्ट्रीट बनी हुई है, और ये सारा केपीटी है। यहाँ शिप्स हैं, कंटेनर्स हैं, सब कुछ। दिस इज़ पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन, ये उसकी बिल्डिंग है। उसी के साथ आप अगर देख सकते हैं, जब हम छोटे होते थे तो कहा जाता था विच इज़ द लार्जेस्ट बिल्डिंग ऑफ पाकिस्तान, तो हम कहते थे हबीब बैंक प्लाज़ा। हमें पढ़ाया जाता था, लेकिन अब तो पता नहीं कौन सी लार्जेस्ट बिल्डिंग है, क्योंकि कराची में तो नॉर्मल फ्लैट्स भी इससे ज़्यादा लंबे हो चुके हैं। सो चेक करें कबूतर, वाओ।